हेलो दोस्तों, क्या आपके मोबाइल स्पीकर से बहुत ही ज़्यादा कम आवाज़ आता है तो आप इसे कैसे ठीक कर सकते हो। तो कुछ सेटिंग बताऊंगा, उसको आपको अपने मोबाइल के अंदर ऑन कर लेना है और आपका जो है यहाँ पर स्पीकर बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको चले जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जो है एडिशनल सेटिंग पर टैप करके आपको एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पर आपको ऊपर में दिख रहा होगा हियरिंग, बस उस पर आपको आ जाना है। यहाँ पर ऊपर में दिख रहा है मोनो ऑडियो वाला ऑप्शन, बस इसको कर देना है आपको ऑन। जैसे ही आप इसे ऑन करते हो आपका स्पीकर जो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो जाता है। आप अपने मोबाइल में करके ट्राई कर सकते हो दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा काम करता है। तो क्या कर रहे हो, वीडियो को लाइक करके ही जाना। अगर लाइक कर दिए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ही लेना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।